श्री राम दोस्तों, पीके रियल मेडिकल में आपका स्वागत है। आज हम बताएंगे टस्क्यू डीएक्स सिरप के बारे में, जो किस चीज़ में काम करता है। टस्क्यू डीएक्स सिरप एक ड्राई कफ सिरप है जो सूखा खांसी में काम करता है। ये आपको हर मेडिकल स्टोर पर करीब 100 रुपये के आसपास मिल जाएंगे। और इस सिरप में एक ख़ास बात एक और है कि शुगर पेशेंट के लिए ये सिरप स्पेशल शुगर फ्री, आप देख सकते हैं इसमें शुगर फ्री बनाया गया है, जो हर सिरप में नहीं रहता है। तो एक अच्छा बात है कि ये टस्क्यू डीएक्स सिरप शुगर पेशेंट भी यूज कर सकते हैं और आप सूखा खांसी में ये काम करेगा। धन्यवाद। ऐसा ही वीडियो के लिए लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।